ভয়ঙ্কর ঘটনা ত্রিপুরায় প্রেমিকের সাথে ঘুরতে বেরিয়ে গাড়িতে গুলিবিদ্ধ প্রেমিক প্রেমিকা ত্রিপুরা গোমতী জেলা উদয়পুর হোলাক্ষেত রেল ব্রিজের কাছে একটি গাড়ি থেকে গুলিবিদ্ধ প্রেমিক প্রেমিকার মৃতদেহ উদ্ধারকে কেন্দ্র করে মানুষজনের মধ্যে তীব্র আতঙ্ক ছড়িয়ে পড়েছে যায় গুলির আওয়াজ পেয়ে স্থানীয় গ্রামবাসীরা এই ঘটনা দেখতে পেয়ে আতঙ্কিত হয়ে পড়েন গুলিবিদ্ধ হয়ে গাড়ির ভেতরে রক্তাক্ত অবস্থায় প্রেমিক প্রেমিকা দুজনকে পড়ে থাকতে দেখে তারা দ্রুত পুলিশ ও অগ্নি নির্বাপক দপ্তরের কর্মীদের খবর দিলে পুলিশ ও অগ্নি নির্বাপক দপ্তরের কর্মীরা দ্রুত ঘটনাস্থলে পৌঁছে প্রথমে গাড়ি থেকে বের করে জীবিত ভেবে কাকরাবন থানার অন্তর্গত আমতলি এলাকার সোহেল মিয়া নামে প্রেমিককে গোমতি জেলা হাসপাতালে নিয়ে গেলে চিকিৎসকরা পরীক্ষা করে তাকে মৃত ঘোষণা করে অন্যদিকে গাড়ির পেছন থেকে গুলিবিদ্ধ অবস্থায় শিলঘাটি এলাকার জন্নাত আক্তার নামে প্রেমিকার নিধর দেহ উদ্ধার করে পুলিশ ঘটনাস্থলে গোমতী জেলার উদ্ধতন পুলিশ আধিকারিকরা পৌঁছে সম্পূর্ণ ঘটনার তদন্তে নেমেছেন উদয়পুর রাধাকিশোরপুর থানার পুলিশ এই ঘটনার তদন্ত শুরু করেছে কিভাবে এবং কোন পরিস্থিতিতে এই গুলিবিদ্ধ মৃত্যুর ঘটনা ঘটল তা এখনও স্পষ্ট নয় খুন নাকি আত্মহত্যা সমস্ত দিক খতিয়ে দেখছে পুলিশ ফরেন্সিক দল গাড়িটি পরীক্ষা করে প্রাথমিক নমুনা সংগ্রহ করেছে পুলিশ সূত্রে জানা গেছে গাড়ি থেকে একটি আগ্নেয়াস্ত্র উদ্ধার হয়েছে ঘটনার প্রকৃত কারণ ও ঘটনার সময়ের সঠিক চিত্র জানতে গাড়িটির সিসিটিভি কল ডিটেলস এবং ফরেন্সিক রিপোর্টের অপেক্ষা করা হচ্ছে ত্রিপুর থেকে বিক্রম কর্মকারের রিপোর্ট ক্রাইম প্রেস বেঙ্গল নিউজ

एक अबैंड हुडा या और कार मिला था व्हाइट कलर उसके पीछे एक लड़का और लड़की था लड़की शायद स्कूल का बच्ची थी उसका ऑलरेडी डेथ हो गया था और लड़का जो है वो सीवियर इंजोर्ड कंडीशन में था उसका चेस्ट पे एक बुलेट इंजरी था तो इमीडिएटली हमने शिफ्ट किया तो वो भी बीच रास्ते में वो भी मर गया है और पीओ के पास ही एक पिस्तल भी मिला है तो अभी हम लोग इन्वेस्टिगेशन कर रहे हैं फॉरेंसिक टीम भी आया है फिंगरप्रिंट एक्सपर्ट्स भी आएंगे अभी अभी, अभी इन्वेस्टिगेशन जारी है कुछ भी बता नहीं सकते कैसे हुआ क्या हुआ कहाँ का रहने वाले सर ये लोग नहीं तो अभी वो पता कर रहे हैं लड़का का शायद काकराबन का है मिला है अच्छा नाम नाम मिला है सर नाम नाम मिला है जुलूस मियाँ ऐसा कुछ नाम मिला है अभी इन्वेस्टिगेशन कर रहे हैं गाड़ी का नंबर क्या है सर अभी गाड़ी का नंबर टी आर जीरो थ्री एन जीरो फाइव सिक्स जीरो क्या हो ये क्या हो, हो सकता है सर ये अभी अभी हम लोग बिल कर रहे हैं क्या हुआ पिस्तल क्या मिला सर आपको पिस्तल है इधर कितनी दूरी में था ये पिस्तल पिस्तल अबाउट टेन फिफ्टीन मीटर्स का दूरी है अच्छा क्या हो सकता है आपको क्या लग रहा है सर पुलिस को क्या लग रहा है अभी दोनों आए हैं तो लग रहा है कोई लग का लग है सर लेकिन इसमें क्या तीसरा आदमी इन्वॉल्व है या कुछ ने मारा है सब हम एंगल देख रहे हैं अभी कुछ नहीं बोल सकते हैं लेकिन इन्वेस्टिगेशन चल रहा है हम लोग फोरेंसिक टीम का मदद और सारे साइंटिफिक एविडेंस लेके बाद में लड़की का बॉडी पे कोई इंजरी नहीं है अच्छा। लग रहा है कोई गला दबा के मारा होगा बॉडी पे कहीं पे इंजरी नहीं है सर लड़की का स्कूल ड्रेस मिला मिलेंगे हाँ मिला सर स्कूल का बच्ची होगा अच्छा और उनका स्कूल बैग है और ये यूनिफॉर्म जो है अलग बैग में रखा था और सिविल ड्रेस पहना था उसके अलावा कुछ जैकेट भी मिला है लड़के का और एक फ़ोन भी मिला है अभी हम लोग टच नहीं के लिए उसका फिंगरप्रिंट एक्सपर्ट आ रहा है तो अभी पूरा इन्वेस्टिगेशन के बारे में पता चलेगा ये एक्चुअल में क्या हुआ पार्सल था क्या सर इसमें कोई पार्सल कोई कंपनी का पार्सल नहीं नहीं वो पार्सल का कवर है उसके अच्छा? अंदर ड्रेस रखा था ये स्कूल का यूनिफॉर्म का आईडी कार्ड क्या सर है सर आईडी कार्ड नहीं मिल रहा है अभी पता चल जाएगा स्कूल का यूनिफॉर्म है अच्छा आइडेंटिटी पता चल सर पिस्तौल जो मिले वो क्या लोकल है लोकल है सर कितने रन पैर हुआ